अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके पास लेकर आई हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की रेमेडी जो कि कफ़ रेमेडी है। और आजकल क्योंकि सर्दियाँ हैं और बड़ों छोटों को सबको ही बार बार खांसी हो रही है, तो बिल्कुल एंटीबायोटिक यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट ट्राई दिस रेमेडी। इसके लिए हमें चाहिए हैं 7 मोटी इलायचियाँ, जो कि मैंने लेनी है एक बाउल में। और इनको आपने छिलके समेत और इनके अंदर जो सीड्स होते हैं उनके समेत लेना है, ठीक है, पूरी। उसके बाद हमें चाहिए 3 टेबलस्पून हनी। अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि ये इस रेमेडी को रेडी कैसे करेंगे। इसको आप करेंगे ड्राई रोस्ट। इसको मैंने तवे पे डाल दिया है, अब हम इसको ड्राई रोस्ट करेंगे। और ये आपके सामने मैंने ड्राई रोस्ट करी हूँ। इसके बाद क्योंकि ऑब्वियसली इसको टाइम लगेगा, तो मैं आपको वापस आके दिखाती हूँ कि ये किस तरह की होगी है। ये देखें, ये एक तरफ से रोस्ट हो गई थी, मैंने इनका जो है वो साइड इनकी चेंज कर दी थी।